अस्सलाम वालेकुम। ये है कोहाट और कोहाट में हम तांदा डैम के मकाम पे खड़े हैं। भाई ये मंसूर मंसूर भाई आपको खुशामदीद कहते हैं। बहुत शुक्रिया। दिल्ली से हमारा भाई आया हुआ है और ये जो है ना चाहते हैं कि इन पहाड़ों के दरमियान में इतना खूबसूरत एरिया, और नीचे भी आप दिखा सकते हैं। नीचे एरिया देखें ना, बनते हैं कि बहुत ही खूबसूरत, और जो है ना लोग आ सकते हैं। कोहाट के मसाफात में है, 3 किलोमीटर के फासले पे है और तांदा डैम, और इससे कम अज़ कम बहुत बड़ा एरिया जो है ना वो काश्त होता है, पानी सैरान होता है, पानी आगे तक जाता है। और ये डैम जो है ना 1962 में इसका इफ्तिताह हुआ था और 67 में ये मुकम्मल हुआ है। अयूब खान के दौर में बना था। अयूब खान साहब इधर खुद भी आए थे और माशाल्लाह जो है ना। भाई आप कुछ कहना चाहें तो? मैं यही कहना चाहूँगा, मैं तो एक आपका मेहमान आया हूँ और मुझे बहुत अच्छा लगा, आप लोगों के साथ घुल मिल गया हूँ और आप लोगों के साथ घूमने के लिए आया हूँ। सबसे पहले मैं आप लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ, आपने इतनी इज़्ज़त अफजाई की है। दूसरा मैं यही कहूँगा कि मुझे भी सैर व तफरीह का बहुत शौक़ है, तो मैं ख़ुद भी पिंडी इस्लामाबाद में घूमता फिरता रहता हूँ, जगह जगह जाता रहता हूँ। लेकिन यह है कि ये बहुत ही लवली प्लेस है और बहुत ही अच्छी और प्लेजेंट प्लेस है। सबसे ज़्यादा मुझे इसका व्यूज़ जो है ना, पानी वाला व्यूज़ है और पहाड़ वाला व्यूज़ है, ये मुझे बहुत अच्छा लगा है। तो इसके लिए जो है ना, मैं सब व्यूवर्स को भी कहूँगा कि आप लोग जो है, जितने भी लोग हैं फैमिली में, अपना टाइम निकालें और ज़्यादा से ज़्यादा ये इस सैर तफरी करें और ये व्यूज़ आके देखें, क्योंकि आप लोग भी जो है ना बहुत ज़्यादा इस चीज़ पे जो है ना इम्प्रेस होंगे और इंशाल्लाह लाजमी आपको ये चीज़ पसंद आएगी, ये वादी ये पसंद आएगी। ये मैं कह सकता हूँ अपने, अगर दिल से पूछो, मैं ये कह सकता हूँ कि ये कोहाट की जो है ना वादी बहुत ही दिलकश वादी है। तो इंशाल्लाह जो भी लोग यहाँ आएंगे इंशाल्लाह बहुत खुश होंगे। और आप जो भी इधर विज़िट जो कर चुका है वो भी फैमिली को रिकमेंड करता होगा, लेकिन मैं भी लाजमी अपनी फैमिलीज़ को, अजीज़ों कारब को, दोस्तों यारों को इस चीज़ में ज़्यादा से ज़्यादा रिकमेंड करूँगा आप लोग आएँ। और भाई आपसे और मज़ीद मैं थोड़ा पूछना चाहूँगा कि ये वादी का जो आबादी का ये अमल है, ये कहाँ तक है? मतलब कितने घर आपकी एस्टिमेट गैस जहाँ तक हो सकते हैं इस ये के पास? शाहपुर का इलाका है, इस इलाके को शाहपुर का इलाका कहते हैं। और ये डैम जो है ना, ये तांदा, ये नीचे गांव है, अच्छा, ठीक है ना। इधर नीचे गांव है तांदे वाला, इसमें कम से कम 14-15 गांव हैं, ठीक है ना। माशाल्लाह। तो ये इधर इसमें ज़्यादातर बंगश है और अफरीदी कबाइल हैं इधर ज़्यादातर आबाद अच्छा है, अच्छा, ठीक है ना। और बहुत ही पुरअमन इलाका है, माशा पुरसकून इलाका है, समझ गए ना। सब भाईचारे वाले लोग हैं, इस तरह का कोई मसला नहीं है। ज़िंदगी है, मामलातों में हो जाता है।